लग रहा है। तो गाइस मिलते हैं खाने के बाद। हेलो गाइस, वेलकम एंड वेलकम बैक वंस अगेन, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो अभी हम लोग हुआ जाएगा मतलब रेडी करने का, वो यही पोजीशन में, यही सीट में, यही एंगल में। मिलते हैं गाइस, बाय। हाय गाइस, तो अभी हम रेडी हो चुका है। तो एज यू कैन सी, तो अभी हम रेडी हो चुका है। हम लोग जाएगा अभी दुकान। तो आज मेरा बहन और उसका मामी जो रेडी कर रहे हैं। तो थोड़ा धूप आ रहा है लग रहा है गाइस, देख सकते हो धूप थोड़ा आ रहा है ऐसा लग रहा है। अच्छा धूप इस दुकान की ओर चलते हैं। चलो लेट्स गो। इसको हटाओ। चलो हो जाएगा। तो गाइस अभी हम लोग वापस जा रहा है। ओ सारी रातें, ओ मुलाकातें, याद आ रही है तेरी। हेलो गाइस, तो मेरा मुच्ची का बच्चा आ गया। मेरा मुच्ची मेरा कुत्ता है। उसको दिखाएगा मट्टू, मट्टू दीदी। दीदी बच्चा बच्चा हो गया ना, मट्टू बच्चा हो गया ना। cucu bira ya lo, देखो दो तीती आवाज देते हैं कसम दबो। ये भी हम ये वाला यूज करते हैं।